बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल हुसैन और आज मेरा फर्स्ट टाइम है टोलैंड और होम लो का है। तो होम रो पे टाइप करेंगे, हाँ ठीक है जी। स्टार्ट कर दें बेटा, शाबाश। लॉन्ग से स्टार्ट करूँ सर जी? नहीं, नॉर्मल पे। पहले नॉर्मल पे। बस एक ही दफ़ा आपने लिखना है नॉर्मल पे बेटा। ओके सर। जो स्कोर आए उसे हम देखेंगे। शाबाश। क्या स्कोर है जी? 36 बेटा। 36 आपका स्कोर आया है, तो इस हिसाब से आप मुश्किल पास ही हुए हैं बिलाल। इधर देखिए बेटा, आपको 25 में से 15 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है, ठीक है जी, थैंक यू।